लो जी मेरे भाई, एक जोड़े का शौक करें भाई, कल सिरे मकोयों का भाई। मादिन भी देखे और नर भी देखे माशाल्लाह। खैर हमारे पास है तो ये फुल सिरे कहेंगे लोग, और जब हम खरीदने जाते हैं तो ये कल सिरे होते हैं भाई। बहरहाल देख लीजिए, ये रही मादिन भाई, गहरी गर्दन की बिल्कुल मकोई कबूतरी। और ये रहा नर भाई इसका, ये देखो जोड़ का जोड़ है भाई, ये देख लो। मैं थोड़ा करीब से भी दिखा दूँ और पास में जाके, ये देखो ये रही मादिन और ये रहा नर भाई, देख लो। जिस किसी मेरे भाई को जोड़ चाहिए हो कर ले हमारे नंबर पे कांटेक्ट, 99 99 30 11 50, 99 99 30 11 50 पर। ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी ऑल ओवर इंडिया हो जाएगी, इंडिया में कहीं पर भी आप भाई को चाहिए हो तो। ठीक है भाई, कल सिरे मकोयों का जोड़ा।